अभी लैंडस्केप करना है क्या? तब कौन? ठीक है, ओके। हाँ अभी ठीक है, चलो। चलो। हाय फ्रेंड्स, वेलकम टू आवर चैनल। सो आई रिमेम्बर द डेज व्हेन आई वाज प्रिपेयरिंग फॉर माय जीपेट एग्जाम्स। सो देयर वाज नो सच सोर्स और नो सच वीडियो व्हिच कैन हेल्प अस और पर्टिकुलरली हेल्प मी टू अंडरस्टैंड हाउ जीपेट, हाउ टू क्रैक जीपेट, हाउ टू स्टडी फॉर जीपेट। So today I thought to collect all my friends who have cleared GPAT and NAPER exams to give a brief about how to prepare for GPAT and help you to prepare in a short time and select the topics which you should emphasize more during preparation and give some tips and tricks which can help you to prepare for GPAT and NAPER. I will ask our speakers to introduce themselves. Friends, I am Vinay Kumar Yadav from CSIR MTech. I am here junior research fellow. Hi friends, this is Sushma Sri. I am doing JRF in Dr. Reddy's Institute of Life Science from Hyderabad. Hi friends, myself Pradna Thakur. I am working as an assistant professor in Siddhi College of Pharmacy, Pune. Hello everyone, I am Jitendra, ex-scientist, R&D downstream processing, Biocon. Everyone, I am Kirashindra and I am a president and founder of Achievers Academy for the GPAT examination. Okay, so thank you for all introductions. It was good overview for all of us. So I remember the days when we were preparing for the GPAT. I was referring the Pew's guide. So it was short, but it was not, it lacked something. So I believe we all have prepared from different kinds of books or different types of a strategy we have adopted to prepare. So if you can brief, or if you can tell your experiences, how you have prepared for GPAT and NAPER. So maybe our viewers can get an idea how, which type or which style may suit them best. Or for this sharing, I think we can start from Suraj. Yes, हाँ. तो अगर मुझे मेरा GPAT के बारे में experience पूछा जाएंगे और अगर cumulatively मैं सब चीजें बताऊंगा तो मुझे complete 1 hour लगेगा, तो please grant me the permission for that, okay? So GPAT के preparations actually GPAT के preparation actually हम लोगों को थर्ड ईयर से करने चाहिए. थर्ड ईयर से अगर हम लोग करते हैं तो बेटर वे वो 1-1.5 साल कंपलसरी होता है उसमें. तो 1.5 साल में पूरे कंप्लीट तुम्हारे प्रिपरेशन बहुत अच्छे से होते हैं. एंड फाइनल ईयर में अगर तुम लोग जाते हो, मतलब थर्ड ईयर के लास्ट टाइम एंड देन उसके बाद में फाइनल ईयर की जो पूरी जर्नी रहती है वो पीरियड रहता है कम्प्लीट 7-8 मंथ्स का. तो 7-8 मंथ्स के बीच में भी हम लोग अच्छे से प्रिपरेशन कर सकते हैं. बस हम लोगों को पेशेंस एंड कंटिन्यूअस काम करने की एबिलिटी हमारे पास होनी चाहिए, राइट? तो बस वही चीज है कि रोज उठ के रेफरेंस बुक पढ़ो, नोट्स बनाओ. नोट्स बनाने के बाद फिर बाद में बस उसके रिविजन बहुत अच्छा तरीके से करना है. एंड देन उसके बाद बस पेपर सॉल्व करो, पेपर सॉल्व करो. जितना पेपर सॉल्व करोगे उतना बहुत अच्छा रहेगा, राइट? यस, दिस इज माई ओपिनियन अबाउट GPAT. एंड फॉर पर्टिकुलर सब्जेक्ट देन यस, इट विल टेक मोर टाइम ऑब्वियसली, बिकॉज हर एक चीज में लाइन टू लाइन नहीं बता सकता, क्योंकि अभी 1-1.5 साल वो फेज में होने की वजह से पूरे बुक्स के बुक्स पूरे याद हो चुके लाइन टू लाइन. इवन लेचमन ऑल्सो, देन रंगन देन ऑल्सो, देन सब चीजें. तो हर एक चीज के बारे में मेरे खुद के ओपिनियन अलग अलग है. तो मैं यहाँ पे रुकना चाहूंगा कि जो भी करना है वो काम करने में 7-8 महीने करना है पेपर सॉल्विंग के साथ. उस पे भी आएंगे धीरे धीरे और डिटेल में जाएंगे. टॉपिक वेरी वेल एंड अंडरस्टैंड इट, देन यू हैव टू सॉल्व द क्वेश्चन पेपर एज मेन एज स्टडी. सो एवरी डे यू हैव टू सॉल्व ए पेपर एंड we need to learn the topic very thoroughly and discuss with your friends which who are all preparing for GPAT. Group discussions of this exam can also help you to get more knowledge, because each student will think a topic in different perspectives. So once you discuss the topic among your friends, you will get more knowledge about it. So and one more thing I want to tell you, that GPAT and NAPER are different exams, but the syllabus includes is all same. So once you prepare for the GPAT, then you can easily qualify the NAPER exam. So first of all, you need to be very perfect in your topic.
थैंक यू थैंक यू. तो आपने यू सेड इट राइट कि वी हैव टू डिस्कस अमंग फ्रेंड्स. सो डिफरेंट पीपल रीड डिफरेंट थिंग्स इन डिफरेंट वे. सो वी कैन गिव अ ओवरव्यू व्हाट द टॉपिक इज. यप थैंक्स. सो विनय और प्रज्ञा कोई भी. एक्चुअली जब हम जीपैट के लिए प्रिपरेशन कर रहे थे तो हमारी कंडीशन थोड़ा ऐसी थी कि हमको सेकंड ईयर में ही पता चल गया था कि हमको आगे चल के जीपैट का एग्जाम देना है और जीपैट क्वालिफाई करना है. तो उसके लिए क्या था कि हमारी प्लान हमारा थोड़ा डिफरेंट था. हमने फर्स्ट ईयर से ही जो हमारे एकेटीयू हमारा जो यूनिवर्सिटी थी वी फार्मा जिसमें हम काम कर रहे थे उसका जो सिलेबस था हमने सारे सिलेबस को जो हमारे बी फार्मा के लिए पढ़ाया जाता है उसको हमने अच्छे से पढ़ा. मतलब ऐसा नहीं था कि हम जीपैट करें तभी पढ़ें. हमने अपने सिलेबस को जो हमारे स्टडी के लिए था उसको हमने डिटेल में बहुत अच्छे से पढ़ा. फिर जब सेकंड ईयर में गया तो पता लग चला जीपैट के बारे में तो हमने कहा कि चलो जीपैट ही प्रिपरेशन करेंगे. तो थर्ड ईयर तक ऐसे ही चलता रहा. हम सिलेबस की चीजें अच्छे से पढ़ते रहे. फिर थर्ड ईयर के बाद हमने जीपैट क्रैकर नाम से एक बुक आती है पीयूष पब्लिकेशन की, हमने उसको भी रेफर किया. ठीक है, तो उसमें क्या था कि हमने ये देखा कि जो चीजें हमारे सिलेबस से छूट रही हैं जीपैट के सिलेबस में है बट हमारे यूनिवर्सिटी के सिलेबस से छूट रही हैं उसको हमने प्रेफर किया पीयूष पब्लिकेशन की बुक से. ठीक है, और उसके बाद हमने ये देखा कि जितने भी प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर हैं उसको सॉल्व करना बहुत जरूरी है क्योंकि वहां से हमको आइडिया मिलता है कि क्वेश्चन कैसे कैसे पूछे जाते हैं. जो हम यूनिवर्सिटी के लिए पढ़ते हैं वो डिफरेंट है, जीपैट के लिए क्वेश्चन का मॉडल जो है वो डिफरेंट है. तो हम यही कहेंगे कि रेगुलर आप क्वेश्चन प्रीवियस ईयर के सॉल्व करिए. ऑनलाइन ढेर सारे हैं जो मिल जाते हैं आपको प्रैक्टिस सेशन. ठीक है, ऑनलाइन मिलते हैं, गूगल पे आप कर सकते हैं, मिल जाएगा. तो वहां से आप ऑनलाइन एग्जाम दीजिए, वहां आपको पता चलेगा कि आपने कितना नंबर आपका आया. जैसे 20-25 नंबर के होते हैं तो उसमें आपने किया देखा कि 10 ही आया, 5 ही आया, तो आपको अपना लेवल पता चलता है कि हम जीपैट में कहाँ तक हैं अभी. ठीक है, तो अगर आपको लगा कि हाँ अभी वीक है तो उस हिसाब से प्रैक्टिस अपनी बढ़ा दीजिए. ठीक है, तो यही मैं कहूंगा कि ज्यादा से ज्यादा पढ़ें और ज्यादा से ज्यादा क्वेश्चन सॉल्व करें सो आपको पता रहे कि हमें कहाँ तक पढ़ना है. तो निश्चित ही अगर आप ज्यादा से ज्यादा पढ़ाई करते हैं, प्रैक्टिस करते हैं, तो आप जीपैट क्वालिफाई कर पाएंगे. थैंक यू. सो प्रैक्टिस मेक्स अ मैन परफेक्ट. तो प्रज्ञा. ठीक है, सो इफ अगर हमें नाइपर के लिए प्रिपरेशन करना है तो पहले हमें तो फर्स्ट क्राइटेरिया है वी हैव टू क्लियर द जीपैट एग्जामिनेशन. ठीक है, सो जीपैट एग्जामिनेशन के लिए जो हमारा यूनिवर्सिटी के लिए जो भी सिलेबस है उसको ही हमें रेफर करना है क्योंकि उसमें से रिलेटेड आपको जो है क्वेश्चन आंसर्स मतलब क्वेश्चंस जो है वो जीपैट के लिए पूछे जाते हैं. तो उसमें से रिलेटेड मैंने क्या किया था, पीयूष पब्लिकेशन का जो बुक है उसको रेफर किया था. थर्ड ईयर से मैंने स्टार्टिंग किया था. सो थर्ड ईयर में कैसे रहता है, सब्जेक्ट्स रहते हैं रिलेटेड लाइक मेडिसिनल केमिस्ट्री जिसका तुम लोग जो है मैकेनिज्म ऑफ एक्शन सार जो भी है किसी भी स्ट्रक्चर एक्टिविटी रिलेशनशिप वो तुम फार्माकोलॉजी से रिलेटेड कर सकते हो क्योंकि टॉपिक्स आर मोर रिलेटेड टू दैट ओनली. सो उससे जो है तुम लोग जो शॉर्ट टिप्स भी निकाल सकते हो कि कैसे हमें ये करना है, शॉर्टकट कुछ निकालना है. जैसे कि सल्फा ड्रग्स का साइड इफेक्ट क्या होता है, तो सल्फा क्या करता है, सल्फा को स्प्लिट अप करो कि सल्फा जो है एस फॉर द इट कॉजेज द स्टीवन जॉनसन सिंड्रोम. ऐसे करके जो है वो मतलब ट्रिक खुद के लिए बनाओ कि मतलब कैसे मैं उसको मतलब ध्यान दे सकूँ, उस टाइप का जो है वो किया. फिर नाइपर के लिए जो है प्रिपरेशन के लिए नाइपर का सिलेबस थोड़ा सा अलग रहता है, उसमें हमें थोड़ा सा एडअप करना पड़ता है. जैसे कि हमें कुछ कॉमन कन्फ्यूजेबल टर्म्स रहते हैं जो कि हमारे बायोकेमिस्ट्री के बुक्स में रहते हैं, उसको थोड़ा सा ध्यान में देना पड़ता है. उससे रिलेटेड और भी रहते हैं कि हमें जनरल नॉलेज में भी एडिशन करना पड़ता है. जैसे कि नाइपर में ब्रांड्स वगैरह भी पूछा जाता है, फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री का जो अपडेट जो है वो भी हमें नाइपर के एग्जाम्स में पूछा जाता है. सो ओवरऑल इतना सब कुछ जो है वो स्टडी हमें करना पड़ता है. सो ये मेरा एक्सपीरियंस था रिलेटेड टू जीपैट एंड नाइपर एग्जामिनेशन. बस थैंक यू. थैंक यू. तो मैं अपना बोलूँ तो मैंने भी जब थर्ड ईयर पास हुआ फोर्थ ईयर में गया तो आई थॉट कि दिस इज टाइम नाउ, बहुत पढ़ेंगे जीपैट नाइपर टॉप कर जाएंगे. लेकिन आया बुक पीयूष का, एक महीना 10 दिन तो पढ़ा रियली. उसके बाद फिर जहाँ से कॉलेज चालू बुक ऐसे पढ़ी रह गई. आई गेस हमारा एग्जाम होता है जैन में ऐसा कुछ में था जीपैट का, तब अचानक मुझे नवंबर में याद आया कि अरे यार एग्जाम में बुक भी है, पैसे भी गए, अब तो पढ़ना ही पड़ेगा. पहले से ऐसा कुछ था नहीं कि मतलब ठीक है जीपैट करना था ये था,
पर वो जो था तो वो मेरे में प्रॉब्लम था कि वो गैप हुआ मेरा 3-4 मंथ, मैंने दिसंबर से लिया तो फिर बस दिमाग में एक बात चल जाता जीपैड निकल जाए नाइपर के लिए अच्छे से पढ़ूंगा क्योंकि नाइपर के लिए 2-3 महीना टाइम मिलता है। तो मेरा एक्सपीरियंस है तो फिर मैंने वैसी पीयूष से ही मतलब मैंने तैयारी पीयूष से ही की है तो और कुछ कोचिंग वोचिंग भी नहीं था तो उसमें मैंने मेरा क्या वे था कि जो पहले क्लास में पढ़ा रहे हैं वो थोड़ा देखा लास्ट 1-2 मंथ में जो भी वो आके जीपैड से क्वेश्चन पेपर्स जीपैड के लिए क्वेश्चन पेपर्स निकाला और हमारा विंटर वेकेशन होता था दिसंबर में तब मैंने मेहनत की थी वही 1 महीना जब मुझे लगा कि यार अब तो करना है तो उस 1 महीने मैंने पीयूष के क्वेश्चन पेपर सॉल्व किए। उसके बाद जो उन्होंने पढ़ाया नोट्स वो जो अभी प्रतिज्ञा बोल रही थी एक्रोनिम्स मैंने वही ड्रग का नाम कि इसका ये साइड इफेक्ट है वो तभी कुछ ऐसा ठीक याद नहीं है वो ऐसा नोट्स बना के मैंने वैसा किया और क्वेश्चन पेपर सॉल्व किया। तो सूरज ने बोला तो उस पर क्वेश्चन पेपर्स आते उससे आइडिया लग जाता है कि आप कितने पानी में हैं आप कितना सॉल्व कर सकते हैं पेपर आएगा क्या होगा। तो मेरा भी यही प्रिपरेशन था फॉर जीपैड। फिर जब जीपैड निकला तो हुआ था कि नाइपर अच्छे से पढ़ेंगे नाइपर अच्छे से पढ़ेंगे पर एक्चुअली थोड़ा अच्छा पढ़ा था जीपैड से तो थोड़ा अच्छा पढ़ा था हर मंथ थोड़ा थोड़ा पढ़ा। उसके लिए मैंने एनएन ईमानदार लिया था ठीक है और ईमानदारी से बोलूँ तो वो मोटी वाली बुक कभी खोला नहीं छोटी वाली बुक से ही मेरे प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर लगा देते कहीं भी आना जाना तब मैंने सीरियसली टाइम वेस्ट नहीं किया था क्योंकि लगा था जीपैड निकल गया तो नाइपर निकलना अगर कहीं ट्रेवल भी आप कर रहे हैं मैंने भी वही किया बस में है तो आप एटलीस्ट पढ़ नहीं सकते तो क्वेश्चन पेपर सॉल्व कर सकते हैं तो आप क्वेश्चन पेपर सॉल्व करिए उससे आप बस में है कहीं ट्रेवल कर रहे हैं तो आपको वो 2-3 महीने ठीक से यूटिलाइज किए मैंने मेरा मतलब जो एक्सपीरियंस है तो आपको खुद अंदर से कॉन्फिडेंस आएगा कि आप इतने मेहनत कर रहे हैं आपको करना चाहिए। तो आप जब क्वेश्चन पेपर सॉल्व करेंगे लास्ट क्वेश्चन पेपर आप सॉल्व करिए लास्ट में 1 महीना पहले तब आप पढ़ने से ज्यादा नई चीज पढ़ने से ज्यादा पुराने को रिवाइज करिए तो उससे आपको पता चलेगा आप कितने पानी में आपको कहाँ पे मेहनत करनी कहाँ पे कम मेहनत करनी कहाँ पे ज्यादा मेहनत करनी आप उस हिसाब से टारगेट कर सकते हैं। तो मेरा यही है कि अगर आपके पास टाइम कम भी है मेरे मतलब बहुत लोग होंगे मेरे जैसे जो पहले तो जोश में होते ठंडा होते पर मेहनत चालू रखिए ड्रीम्स को मत हारिए कोशिश करते रहिए। सो दिस वाज माय स्टोरी। सो जितेंद्र यस ओके राइट ओके आई विल स्टार्ट नाउ। आई थिंक प्रिपरेशन फॉर जीपैट एंड नाइपर इट मैटर्स मोस्ट व्हेन यू गॉट टू नो अबाउट द एग्जाम। When we have admitted into the college, right at the first year, one of my lecturers has informed me about the exam. He said that it is going to be a very good exam and you have to clear that for a better future. So to get into NIPER, that was the first exam to be qualified. GPAD is the first one. Okay, it was fine. We got to know about GPAD, but there was no such serious preparation from the first year. When we are in third year, our seniors used to go for coaching classes and everything. And one of my friend also joined them. They've cleared the exam and they've said, okay, GPAD is going to be a little bit tough and everything. So considering my preparation, what I would like to say is when we start preparing for GPAD, right from the beginning, then it will be a bit very easy. Then it'll be a bit easy, very easy, not a bit easy. It will be a very easy when we start right from the day you start listening the class. I hope the preparation at the last minute will give some benefit, but not that benefit what you start preparation right from the beginning. Like it's not like daily having some time or you categorize your schedule towards GPAD, but just paying attention towards the class, making the points when you listen the class will help you out to come through the exam very easily. And in my personal scenario, what I have done in the last 1 month before the exam is I felt that managing time is the difficult part in a GPAD exam because you have to figure out your mind. You are thinking about negative marking. You have to thinking about the number of questions you have to answer at that point. And you have to figure out what we are going to get after the exam, like the number of questions you have made correct, the number of questions which are made out of a 50-50 choice, and the number of questions which we have taken just by gut feeling, we get to know that answer. And we do. Some of the people do that. So we have to... Once we have to get an idea about how the pattern is, like what are the questions we are solving first and how many are correct from that questions which we are trying to solve at the first point. So this comes out of practice, a lot of practice. When you make a lot of practice on test papers at your home, setting yourself the time period of 3 hours, making your questions and answers. So that gives an idea about how far you are doing better in the real exam scenario. I feel like simulating that environment of managing time for 3 hours is actually going to play a key role for your result in GPAD or in NIPER.
and I hope things. So the main thing is the presence of mind in that 3 hours plays a very good role in your result. That's from my side. Okay, थैंक यू जितेंद्र. और हाँ, एक डिस्क्लेमर देना चाहूंगा, मैंने बोला कि लास्ट मिनट प्रिपेयर करके क्वालिफाई हुआ, बट जो जितेंद्र ने बोला दैट्स ट्रू. अगर आप शुरू से प्रिपेयर करेंगे और लास्ट में प्रिपेयर करेंगे, डिफरेंस है, वो आपको ज्यादा बेनिफिट होगा. ये मैंने मैं सोचा कि हो जाए एक महीने में तो हो जाएगा. मैंने जस्ट 2-3 मार्क्स से पास हुआ और 800-900 कुछ मेरा रैंकिंग था. और जो मेरे दोस्त थे जो पहले से प्रिपेयर कर रहे, देवर गुड मार्क्स विद गुड रैंकिंग्स, देवर अंडर 150. तो वो आप मतलब मेहनत से नहीं भाग सकते. यू अगर यू हैव टू स्कोर गुड, आपको पहले से मेहनत करना पड़ेगा. सो आई वुड लाइक टू ऐड अ पॉइंट इन दिस वन. द थिंग इज एंड वन मोर पॉइंट, वी शुड गेट टू नो अबाउट योरसेल्फ. एवरीवन शुड गेट टू नो अबाउट योरसेल्फ. व्हाट्स योर स्टैमिना? हाउ फास्ट यू कैन टेक अ टॉपिक इन योर माइंड? हाउ फास्ट कैन यू ग्रैस्प इट? हाउ फास्ट यू कैन एनालाइज द क्वेश्चन व्हेन इट इज इन द एग्जाम? सो दीज आर ऑल्सो द फैक्टर्स दैट विल accommodate when you are taking the exam. Apart from managing time, you have to know about yourself very clearly, like how fast I can read a topic, how fast I can understand a topic, and how fast I can analyze, and how fast I can pick an answer when a question is raised about that topic. These also matters when we are taking up not only GPAT. This matters for every competitive exam like GPAT, NIPER, GATE, or anything. This matters very lot. So first you have to get to know about yourself. Then it creates an impression whether you have to prepare 1 hour per day, 2 hours per day, 3 hours per day. This depends on the person's capacity. Next wala bol sakta hai, ho gaya mera. Okay, so I would like to add on a point, like prepare students who are preparing for GPAT should make their own notes properly, and in they can also prepare some flashcards in case of pharmacognosy, pharmacology, where we'll have to remember a lot of things. So if you prepare some flashcards and you daily you have to repeat go through those flashcards, it will help you to remember this in the exam. Next, I would like to ask your favorite books. When you are preparing for the this NIPER and GPAT exam, so what were the books you preferred and why? Means if you have any special message or if any special thing about that book for referring. So I would like to start with Pradnya. Piyush publication का जो book है वो तो sufficient है ही, लेकिन उसके साथ अगर आपको मतलब subject wise देखना है तो मतलब biochemistry का तो मैंने तो मतलब सत्यनारायण refer किया था, जिसके मतलब वजह से मुझे थोड़ा थोड़ा मतलब related to disease condition, protein से related या vitamins वगैरह वो सब मतलब वो cover हो रहा था उसके वजह से. देन एक क्लासिफिकेशन का छोटा बुक आता है रिलेटेड टू पीयूष पब्लिकेशन ओनली, तो वो क्लासिफिकेशन में जो है ड्रग्स का पूरा क्लासिफिकेशन दिया हुआ है, उसका टी हाफ दिया हुआ है, एंड आई थिंक एमओए भी दिया हुआ है. सो वो भी आप प्रेफर कर सकते हो. फार्माकोग्नोसी के लिए जो कोकाटे रहता है वो बुक भी सफिशियंट है. सो आई थिंक इतना बस है. सुषमा, आपने कैसे किया था प्रिपेयर? मैंने बहुत सारा क्वेश्चन पेपर सॉल्व किए थे. मैंने इनामदार से बुक किए थे, इनामदार से बहुत प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर सॉल्व किया, और फार्माकोग्नोसी के लिए कोकाटे, एंड कॉलेजी के लिए छोटा बुक आता है क्लासिफिकेशन वाला, ड्रग्स क्लासिफिकेशन, एंड और बायोकेमिस्ट्री लेनिंजर से पढ़ा है, बस. और स्टैंडर्ड बुक्स पर एनाटॉमी एंड फिजियोलॉजी. आपके इनसाइट्स? हमने एक्चुअली फार्माकोलॉजी हमने पढ़ी थी, केजीटी नाम से बुक है, अच्छी है, बहुत अच्छी कलरफुल है, तो देखने में वो अट्रैक्टिव है. जो चीज अट्रैक्टिव होती है उस पर हमारा ध्यान ज्यादा जाता है एक्चुअली, तो वो मुझे बहुत पसंद थी, तो मैं उससे अच्छा पढ़ाई किया था. क्योंकि फार्माकोलॉजी जब हम पढ़ लेते हैं ना, तो हमारे मेडिसिनल केमिस्ट्री का भी ढेर सारा पार्ट उसमें कवर हो जाता है, क्लासिफिकेशन वगैरह, मैकेनिज्म एक्शन वगैरह. तो मैं फार्माकोलॉजी के लिए केजीटी है, और सीके कोकाटे है फार्माकोग्नोसी के लिए, और बाकी फिर अपनी पीयूष पब्लिकेशन की जीपैट क्रैकर तो है, एवरीथिंग उसमें सब कुछ है जो आप चाहोगे. तो इतना हमारे लिए सफिशियंट था, हम उतने से क्वालिफाई कर लिए थे बड़े आराम से. सूरज, तो बुक के बारे में चल रहा है तो यस, स्टेप बाय स्टेप जाऊंगा थोड़ा डिटेल में. हाँ, तो पहले हम लोग लेते हैं फर्स्ट ईयर सेकंड ईयर
राइट. तो फर्स्ट ईयर में हम लोगों को बेसिक्स करना पड़ता है, बेसिक्स जो भी फर्स्ट ईयर के जो भी सब्जेक्ट्स वो हम लोगों को करने पड़ते हैं. तो अगर हम लोग शूटिंग्स के बारे में देखेंगे तो शूटिंग्स के लिए हम लोग मतलब यूनिवर्सिटी वाइज सब्जेक्ट अलग अलग रहते हैं, जिसमें तुम लोगों को बस शूटिंग्स में जो बेसिक डेफिनेशन रहती है, व्हाट इज इन बाई टैबलेट, व्हाट इज इन बाई इमल्शन, सस्पेंशन, एलिक्सर, देन बहुत सारे ऐसे है सपोजिटरीज वगैरह, ऐसे बहुत सारे फॉर्मुलेशन है जिनके डेफिनेशन वहाँ पे दिए रहते हैं. तो हमारी यूनिवर्सिटी में बेसिकली मतलब जो पुणे यूनिवर्सिटी से जो बिलोंग करते ना, उन लोगों के लिए एक सब्जेक्ट रहता था MDP, मॉडर्न डिस्पेंसिंग प्रैक्टिसेस करते, राइट, मॉडर्न डिस्पेंसिंग प्रैक्टिसेस. तो उसके लिए हम लोग आत्माराम पवार करके एक बुक थी जो मॉडर्न डिस्पेंसिंग प्रैक्टिसेस के लिए थी, वो हम लोगों ने रेफर की थी. देन उसके बाद में फिर शूटिंग्स के लिए जैसे जैसे हम लोग आगे बढ़ते गए थे, तो उसके लिए हम लोगों ने फिर हमारा लेकमन यूज किया है, देन सीवीएस सुब्रमण्यम यूज किया है. तो ये बुक्स है जो हमने ज्यादातर यूज. देन उसके बाद में मैं ऑर्गेनिक used to lot of struggle to read that kind of book. Okay, so इसके वजह से मैंने वो वाला book refer किया था. Then उसके बाद में अगर हम लोग inorganic chemistry, इससे पहले वाला book का नाम मैं आवाज कर गया था. Here with my mouth. हाँ, so I was talking about organic chemistry. Yeah, that was Morrison, Boyd and Ballenberg. Okay. Right. हाँ. So then. For inorganic chemistry, we can use Vogel and Chatwal, R.S. Chatwal and Vogel, दोनों बुक है, तो उसके लिए हम लोग वो यूज कर सकते हैं. Then microbiology के लिए हम लोग Prescott, Pelzer, then उसके बाद में चंद्रकांत कोकाटे, इट्स नॉट कोकरे, इट्स कोकाटे, ये भी बुक बहुत सही है माइक्रोबायोलॉजी के लिए. देन फॉर बायोकेमिस्ट्री एंड बायोटेक्नोलॉजी यूज करते हैं बुक वॉज देर विच इज ऑल ओवर फेमस बुक, राइट. And then if you go for the major subjects like pharmacology, then pharmacology for that you can use Rangandale, then KD Tripathi. Rangandale and KD Tripathi both are very much sufficient to your pharmacology, right? And then for that pharmacology you need to do classifications, right? So classifications are very much important because in every year you can get almost 2 to 3 questions from that classifications only. So that part is very much important. So for that classification you can use like KD Tripathi ka bhi classification ka book hai, aur ek book hai jiska naam main bar bar bhul jata hu. Theek hai, main flow mein aaunga, jaise mujhe baad mein yaad aata main flow mention kar dunga. तो और एक बुक है जिससे मैंने प्रिपरेशन किए थे, केडी त्रिपाठी से मैंने नहीं किए थे, विकास सेठ, राइट. हाँ, गॉट दैट नेम, विकास सेठ करके एक बुक है जिसके ऊपर मैंने बहुत सारा काम किया था और उस बुक को मैंने पूरा खराब कर दिया था क्लासिफिकेशन पे. तो व्हेन आई यूज्ड टू डू क्लासिफिकेशन ना, तो क्लासिफिकेशन के टाइम पे मैं वहां पे ही जो ड्रग्स है तो वो ड्रग्स के नीचे उनके ही एडवर्स इफेक्ट एंड साइड इफेक्ट कॉन्ट्रा इंडिकेशन वहां पे मैं लिख के रखता था. एंड देन शॉर्ट नोट रहेंगे, कुछ ना कुछ तो ट्रिक रहेगी, तो वो मैं वहाँ पे लिख के रखता था कि ऐसा मतलब जिस टाइम में क्लासिफिकेशन रीड कर रहा ना उसी टाइम मेरा कोलॉजी का मैक्सिमम जो ये था जो मेन एक्सट्रैक्ट था कोलॉजी से, तो वो कोलॉजी से वहाँ पे ही हो जाता था. जैसे कि वो जैसे मैंने बोला कॉन्ट्राइंडिकेशन, साइड इफेक्ट, एडवर्स इफेक्ट, तो वहाँ पे ही वो कम्प्लीट हो जाते थे. देन फॉर मेडिसिनल केमिस्ट्री मैंने मॉरिसन एंड बॉयड नाम की जो ऑर्गेनिक केमिस्ट्री की बुक है वही थोड़ी फार यूज की थी. देन उसके बाद में विल्सन करके एक बुक है, विल्सन की एक बुक है, बहुत सही बुक है, तो उसमें से मैंने प्रिपरेशन किए थे. तो मेडिसिनल केमिस्ट्री अगर किसी को करना है तो मेडिसिनल केमिस्ट्री में बेसिकली हम लोग जो हमारे ड्रग रहते हैं, ड्रग का जो भी एक्टिव इंग्रेडिएंट जो बॉडी के अंदर मेटाबोलाइट फॉर्म होता है आफ्टर द मेटाबॉलिज्म, जो एक्टिव इंग्रेडिएंट रहता है, राइट, तो उसके ऊपर हम लोगों को फोकस करना है. तो वो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, वो जो हमारा विल्सन है, विल्सन ने बहुत अच्छे तरीके से एक्सप्लेन कर दिया. देन उसके बाद में हम लोग आते हैं कोग्नोसी की तरफ. तो हाँ, अभी कोग्नोसी के लिए मेरे स्पेशल यहाँ पे मैं सजेशंस दूंगा कि कोग्नोसी अगर तुम लोग पढ़ाई करना चाहते हो तो कोग्नोसी का सिलेबस स्टार्ट करने से पहले तुम लोग उसका जो प्रैक्टिकल बुक है, राइट, दैट इज खंडेलवाल नाम का एक बुक है, वो प्रैक्टिकल बुक सबसे पहले रेफर करना, क्योंकि जो भी बेसिक्स है ना कोग्नोसी के रिलेटेड के, वो बेसिक्स वहाँ पे बहुत अच्छे तरीके से एक्सप्लेन किए. मीन्स लाइक व्हाट इज मीन बाय कैल्शियम ऑक्सलेट क्रिस्टल्स, देन व्हाट इज मीन बाय स्टोमेटास, देन ऐसे बहुत सारे है कि कौन से ट्राइकोम्स प्रेजेंट रहते हैं, एंड व्हाट इज मीन बाय बार्क, एंड देन उसके बाद में ये रहता हमारा क्या रहता है जो टिश्यूज रहते हैं, वो टिश्यूज वहाँ पे बहुत अच्छे तरीके से एक्सप्लेन किए. तो ऐसे बहुत सारी चीजें हैं जो बहुत ही अच्छे तरीके से वो बुक में एक्सप्लेन किए. अगर वो बेसिक अगर क्लियर रहेगा ना तो डेफिनेटली
कोग्नोसिस है तुम लोगों को बहुत अच्छे गा गया। देन उसके बाद में कोग्नोसिस के लिए जैसे पहले भी किसी ने बोला है कि कौन सा बुक था वो कोकरे, राइट कोकरे या कोकाटे समथिंग, हां मैं कंफ्यूज होता हूं एनी टाइम, आई गेस इट इज कोकरे। सो वो कोकरे बुक रेफर कर सकते हैं। देन उसके बारे में ट्रीज एंड इवांस नाम का जो बुक है वो भी हम लोग रेफर कर सकते हैं इसमें, ट्रीज एंड इवांस। तो कोग्नोसिस के लिए करना क्या कि बेसिकली कोग्नोसिस के लिए हम लोगों को चार्ट प्रिपेयर करना। चार्ट में सबसे पहले आएगा नॉर्मल नेम, देन उसके बाद में कॉमन नेम, देन उसके बाद में बायोलॉजिकल सोर्सेज, देन उसके बाद में उसके केमिकल एक साइड से चालू करना। जैसे सपोज वी टेक द एग्जांपल ऑफ टोबैको, टोबैको में मराठी में क्या बोलते हैं, तंबाकू बोलते हैं, फिर और किस लैंग्वेज में उसको गुड़कू बोलते हैं, देन उसके और किस लैंग्वेज में उसको समथिंग कुछ तो बोलते हैं। देन बायोलॉजिकल सोर्स अगर हम लोग बोलते हैं तो बायोलॉजिकल सोर्स में क्या आएगा उसका कि टोबैको है तो निकोटियाना टोबैकम, फैमिली सोलानेसी है तो सोलानेसी है, राइट तो सोलानेसी फैमिली, तो उसके लिए शॉर्ट नोट बनता है जो एस ओ है सोलानेसी फैमिली से, जो एस ओ है ना तो वो तुम्हारे एक पर्टिकुलर टाइप का स्टोमेटा मेंशन करता है। जो भी सोलानेसी फैमिली है उन सब में एनिसोसाइटिक्स नाम के स्टोमेटा प्रेजेंट रहते हैं, तो एनिसो के स्पेलिंग में एस ओ आता है, तो डेफिनेटली सोलानेसी फैमिली का एस ओ और एनिसोसाइटिक का एस ओ ये मेंशन करना है वहाँ पे, तभी जाके ये याद रहेगा। तो फिर वहाँ पे एनलिस्ट करने के सोलानेसी फैमिली वाले ड्रग कौन से हैं, उसके बाद में हाँ फिर ऑब्वियसली अल्कोहलाइड्स, तो अल्कोहलाइड्स के बेसिक जो पांच केस थे वो तो हम लोगों को लिखने ही लिखने हैं, देन उसके बाद में उसके केमिकल यूजेस लिखने, तो ये इसी तरीके से हम लोग प्रोग्नोसिस का रीडिंग कर सकते हैं। देन हम लोग आते हैं फार्मास्यूटिकल एनालिसिस के ऊपर, तो एनालिसिस के ऊपर हम लोगों ने पाविया यूज किया था, देन स्कूग यूज किया था, बहुत सारे बुक्स थे जो हम लोगों ने प्रेफर किए थे। और एक बुक है जो मैंने खाली आई आर एंड एनएमआर के लिए बुक यूज किया था, वाई आर शर्मा, राइट यस इट इज वाई आर शर्मा। तो वाई आर शर्मा में जो तुम्हारा आई आर जो एनएमआर और जो मास दिया ना वो बहुत अच्छे तरीके से एकदम लेमन लैंग्वेज में एक्सप्लेन किया है, तो अगर आप लोग रेफर कर दे तो प्लीज वो करना। और इसके साथ ही एनालिसिस के लिए और एक सजेशन मेरा कि जो रेंजेस है लाइक आई आर के रेंजेस है, एनएमआर के रेंजेस है, वो बहुत अच्छे तरीके से तुम लोगों को पाविया का जो फ्रंट पेज है, पाविया का जो फ्रंट पेज है वो फ्रंट पेज के पिछले ही साइड पे उन्होंने वो पूरे के पूरे टेबल्स वहाँ पे दिए, वो टेबल्स का पूरा जेरॉक्स निकाल के अपने रूम पे लगा देना है और उसको पूरा का पूरा रट लेना है। तो ये था एनालिसिस के बारे में। एनालिसिस के जो टाइट्रेशन के पार्ट है वो गूगल से आपको मिल जाएंगे, अदरवाइज चटवल से भी मिल जाएंगे, थोड़ा सा इधर उधर हाथ मारोगे तो थोड़ा गूगल से भी मिल जाएगा। दिस इज मच मोर अबाउट डिटेल बुक्स है ना, विच काइंड ऑफ डिटेल बुक्स वी कैन यूज फॉर द जीपैट प्रिपरेशन। आई एम डन विद माय लिस्ट ऑफ बुक्स। या थैंक यू, अभी तो सब सही चल रहा है, मेरा पहले कनेक्शन कटा था उससे पता नहीं वो वाला वीडियो है कि चला गया, तो देखते हैं वो तो बाद में पता चलेगा। सो जितेंद्र आपके बुक्स? आई डोंट हैव एनी स्पेशल बुक्स टू मेंशन, व्हाटएवर ऑल द अदर पीपल हैव मेंशनड इज द सेम बुक्स आई थिंक most of the people from pharmacy follow. There was no special books from my side. The only thing I want to say is choosing a book for preparation also depends on the time you have for preparing to the exam. So I wish everyone to choose your book depends on time. Like, okay, when you choose Rangendale, KD Tripathi, Lachman and Lieberman and whatever the standard books are there for every subject, you need a good amount of basics to understand that subject in that textbooks or the topics in that textbook. So one who is very strong in the basics should consider reading textbooks, then it will be very good. The one who is not so good at basics, I think first they have to cover up the basics, and if they are running out of time, it's better to go with some of the GPAT preparation special books which are there, like Inamdar, Piyush or whatever there. That would be very helpful for those who are having very limited amount of time for preparation. Yep, that's it. Okay, thank you. The same goes for me. Everyone has mentioned their books. तो मेरा भी ऐसा था, कुछ डिटेल में मैंने नहीं किया, मैं पीयूष इनामदार या बाकी कोग्नोसिस के लिए सीके को काटे एंड क्रिएटिव पार्टी फॉर नेटवर्क में आज है ना, बिकॉज़ तेरी आवाज बार-बार कट हो रही है। तेरा डेटा पे खत्म हुआ, अभी आ रहा है क्या? सुषमा श्री इज वेरी कीन टू टॉक आई थिंक। मोस्ट इम्पोर्टेंट आई गेस। हेलो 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 हाँ शुभ हेलो हेलो
हेलो माइक चेक 1 2 3 हेलो 1 2 3 माइक टेस्टिंग हेलो माइक चेक 1 2 3 यस हेलो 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 यस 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 सो हेलो या सो मूविंग टू द नेक्स्ट सेक्शन आई थिंक इट इज वन ऑफ द मोस्ट इंपोर्टेंट सेक्शंस बिकॉज आप कितना भी प्रिपेयर कर लिए इट्स मैटर कि एग्जाम के दिन आपने कैसा परफॉर्म किया सो ऑन द लास्ट मोमेंट फॉर्म टिप्स और ट्रिक्स जो आपने एग्जाम के दिन कैसे क्या माइंडसेट होना चाहिए ऑन द डे ऑफ एग्जाम और वन डे बिफोर और टू डे बिफोर तो वो उस स्पेसिफिक एरिया में या फिर कैसे क्वेश्चंस कैसे मतलब आपका माइंडसेट रखे या कैसे क्वेश्चंस को डील करें सो टू गेट द मैक्सिमम ओके आई विल से द माइंडसेट आई थिंक आई हैव प्रीवियसली मेंशनड अबाउट हाउ योर माइंडसेट और हाउ द प्रेजेंस ऑफ माइंड एट दैट 3 आवर एग्जाम विल अफेक्ट द result of our exam. See, from my side, I don't have any special suggestions for one day before exam or 2 day before the I'm sorry. So from my side, I don't have any special suggestions to how to be there one day before or 2 day before the exam. I think you should be confident, very confident, right from the moment you are taking the exam. You should be very confident, okay, that I am going to do it, that I am going to do this exam very well. I think that mindset will automatically keep you calm and composed at the exam. The most thing that affects everyone in the exam is how calm you are and how present you are at the exam. That's the most thing I feel. Presence of mind is the only thing that affects the result of an exam. So don't bother about the result or don't pre-assume what is going to happen in the exam or don't try to guess what is going to happen in the exam. So be calm. See, one thing I think every one of us know about fight or flight. I think everyone knows about that fight or flight, rush of adrenaline. So never ever try to get into that mode because your brain doesn't make a choice in that mode. Whether it will say yes or no, it is a one-way switch like on or off. There won't be anything to choose when you are in that mode. So keep yourself very cool. Think about only about how you are going to do in the exam. Just only that moment helps you. Just keep your mind present in the exam for that 3 hours. I think that will definitely help you out. That will definitely help you out to get a better result in the exam. Okay. Thanks, Suraj. तो एग्जाम के बारे में अगर वो 3 घंटे पूछेगा मुझे तो यस डेफिनेटली आई हैव एन एक्सपीरियंस. हाँ तो जब भी आपका प्रिपरेशन होता ना तो फ्रैंकली मैंने क्या किया था लास्ट के 3 दिन 4 दिन मैंने कुछ भी पढ़ाई नहीं की थी. आई वाज लाइक छोड़ दिया था मैंने इसलिए और कितना टेंशन लेंगे यार जितना लेना था उतना तो ऑलरेडी 1 साल भर ले के पूरा पढ़ाई करके पागल हो गए थे 15 घंटे पढ़ के तो और लास्ट 3-4 दिन में हम लोग क्या उखाड़ने वाले थे. और वो होता है एक्चुअली जैसे अभी जितेंद्र ने बोला ना कि ये रश ऑफ एड्रेनलिन नाम का कुछ एक चीज है कि हम लोग डर में और अच्छी चीजें कर सकते हैं और थोड़ा सा एफर्ट लेके हम लोग और थोड़ा सा कुछ ना कुछ तो बेटर कर सकते हैं. लेकिन द थिंग इज कि लाइक यार कभी कभार वो उल्टा भी हो जाता है तो लाइक जस्ट चिल हैव अ टाइम विद सम बेस्ट वंस जो भी है आपके मम्मी डैडी जो भी भाई वगैरह जो भी फ्रेंड्स है उनके साथ थोड़ा सा घूमो रिलैक्स हो जाओ पूरा माइंड एकदम फ्रेश करके फिर एग्जाम ले जाना. 3 घंटे में क्या करना है पूरी चीज अगर तुम लोगों ने पूरा 1 साल अगर 1 साल 2 साल अगर पूरे शिद्दत से अगर तुम लोगों ने पढ़ा होगा ना तो डेफिनेटली वो चीज तो होने वाली है. अगर नहीं पढ़ा होगा फिर भी आपको लग रहा होगा कि नहीं यार मुझे करना चाहिए और अगर टेंशन लेके बैठा होना तो फिर वो नहीं होने वाला फिर डेफिनेटली नहीं होने वाला. सो बी रिलैक्स एंड काम. 3 घंटे में जो भी तुम लोगों ने पढ़ा वो डेफिनेटली उसमें से 40 या 50 क्वेश्चन तुम लोग अटेंड करने वाले हो ये फॉर श्योर है क्योंकि 40-50 क्वेश्चन से तुम्हारी एग्जाम निकल जाती है. तो ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है 40-50 एग्जाम जो क्वेश्चन रहते हैं एग्जाम पेपर में वो एकदम इजीली और शांति से अटेंड करना. क्वेश्चन ट्रिकी आते हैं अच्छे से रीड करो 2-3 बार फिर उसके बाद में सोचना और नेगेटिव मार्किंग नहीं करनी है. इसके लिए मेरा बहुत अच्छा ये क्या बोलते हैं मशवरा रहेगा आपको कि अगर आप लोग 90% या 95% एक आध जो भी क्वेश्चन है उसके ऊपर अगर श्योर होना तो ही वो क्वेश्चन पुट करना. इफ यू आर नॉट श्योर अबाउट एनी क्वेश्चन लेस देन 90% और सम अबाउट 80% देन प्लीज डोंट पुट और डोंट मार्क दैट क्वेश्चन अदरवाइज यू विल गेट इन टू अ ट्रबल राइट. सो नेगेटिव मार्किंग प्लीज वो रोकना वो चीज देखनी है. बाकी ऐसे कोई स्पेशल ट्रिक्स और टिप्स वगैरह कुछ नहीं है
जो भी करना 3 घंटे में पूरी लाइफ तुम लोगों की जो 4 साल 3 साल जो लगा है उसके ऊपर लगा दो, बस निकल गए तो नाइपर में पहुंच जाओगे, नहीं तो आईसीटी में पहुंच जाओगे, नहीं निकले तो फिर आगे वाली जिंदगी अलग से कुछ अच्छा सा करना, ठीक है? नो प्रॉब्लम। सो नेक्स्ट प्रज्ञा, आवाज आ रही करे? हाँ आ रही है, बोलो प्रज्ञा। आवाज आ रही? बोलो। हाँ आ रही, बताओ। ठीक है, तो लास्ट मिनट में जैसे हमें मतलब जितेंद्र ने बताया कि लास्ट मिनट में पूरा रश में कुछ भी ऐसे पढ़ना नहीं है, क्योंकि लास्ट मिनट में क्या होता है पूरा कंफ्यूजन हो जाता है, उसके वजह से लास्ट मिनट में कुछ भी ना पढ़ो, 2 दिन पूरा रिलैक्स करो, माइंड जितना रिफ्रेश रहेगा उतना ही जल्दी तुम लोग क्या करोगे नई चीजों को या मतलब क्वेश्चन को अच्छे से समझ पाओगे और उसको मतलब आंसर भी अच्छे से करोगे। तो निगेटिव मार्किंग पे ध्यान रखना, पहले जो है जितना भी मतलब तुम लोग जिस क्वेश्चन के ऊपर कॉन्फिडेंट हो उतना सॉल्व कर लो, और अगर कुछ के बीच में मतलब कभी कभी होता है कि 2 ऑप्शन के बीच में कंफ्यूजन आ जाए तो उस टाइम के बाद ही फिर वो जो क्वेश्चन है या निगेटिव मतलब अगर आपको एक्स्ट्रा क्वेश्चन सॉल्व करना है तभी एक्स्ट्रा क्वेश्चन के लिए जाओ, नहीं तो रहने दो। मतलब 50-60 क्वेश्चन भी सॉल्व किया तो भी आपका रैंक में आ जाते हो, तो यही है जीपैट के लिए। तो बस हाय मैंने एग्जाम के टाइम के 2 दिन से पहले मैं कुछ नहीं पढ़ा था, बुक भी नहीं ओपन किया था, फिर मैं तो आराम से सो के फिर से बाहर भी गई थी, मूवी भी देखने गई थी मैं तो। इसके मतलब है कि तुम टेंशन लिया है तो तुम जो भी कुछ भी पढ़ा है वो सब भूल जाओगे एंड योर माइंड विल नॉट वर्क एज फास्ट। सो एग्जाम के टाइम पे तुमको जो परफेक्ट 100% श्योर आंसर्स है वो पहले करना है, फिर उसके बाद तुमको आ जाता है 90% उसको अटेम्प्ट करना है, फिर तुमको कुछ भी नहीं आता है कंफ्यूजन है उस क्वेश्चन में 2 ऑप्शन के ऊपर मैं तो छोड़ देती हूँ, क्योंकि हाफ मार्क भी उधर हाफ मार्क भी इंक्लूड करते हैं ना, तो हमारा रैंक बहुत नीचे चल जाएगा। सो इसलिए मैं क्वेश्चन चूजिंग इज वेरी इम्पोर्टेंट इन द एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू। सो तुम कितना प्रेजेंस ऑफ माइंड होता है उतना अच्छा तुम्हारा एग्जाम होगा, उतना ही। विनय हाँ एक्चुअली क्या है कि एग्जाम के 1-2 दिन पहले या एग्जाम के दिन कुछ स्पेशल करने की कोई जरूरत नहीं है, ठीक है? बस आप कॉन्फिडेंट रहिए और कूल रहिए, जो आपने पढ़ा है उसको रिकॉल होना बहुत जरूरी है, और वो रिकॉल तभी होगा जब आपका माइंड फ्रेश रहेगा, ठीक है? तो उसके लिए आप कॉन्फिडेंट होके शांति से जाइए एग्जाम में, 3 घंटे आपको मन लगा के बस क्वेश्चन को देखना है कि हमें कौन सा आता है। पहले जितने भी 125 क्वेश्चन रहते हैं तो आपको ये जरूरी है कि आने वाले 10-15-20 मिनट में आपके पहले उसमें आपको पूरे 125 क्वेश्चन को विजिट कर लेना है, तो उससे आपको आइडिया लग जाएगा कि हमें कौन सा आता है, ठीक है? और फिर उसमें जो आ रहा है उसको क्लिक करिए 100%। और ना जीपैट के लिए ही नहीं, किसी भी कम्पिटिटिव मतलब ऐसे एग्जाम के लिए जहां पे माइनस मार्किंग है, मैं कभी भी एडवाइस नहीं करता कि अनलेस यू आर 100% श्योर आपको लगाना ही नहीं है। अगर आप 100% श्योर हैं कि यही सही है तो उस पे लगाइए, अगर श्योर नहीं है तो मत लगाइए, नहीं तो फेल हो जाओगे, ये मतलब रैंक आपकी गड़बड़ आ जाएगी, ठीक है? तो जब तक आप 100% श्योर हैं तभी क्वेश्चन को चूज करिए, नहीं श्योर हैं उसे छोड़ दीजिए। ये उस केस में है कि जब आपको पता है कि हम उतने क्वेश्चन सॉल्व कर लेंगे हम क्लियर हो जाएंगे, जब आपको पता नहीं है कि हम क्लियर नहीं होंगे ठीक है, हम क्लियर नहीं होंगे, तब फिर वहां पर आपके पास सारा खुला ऑप्शन है, ठीक है? तब आप कुछ भी करिए, वो आपका मैदान है, आप जिस हिसाब से खेलना है उस हिसाब से बैटिंग करिए, नो प्रॉब्लम। थैंक यू। ओके थैंक यू विनय। तो मेरा क्या था माइंडसेट, तो मैं पहले बात करता हूँ जनरल, जैसे मैंने बोला था पहले, हेलो सुनाई दे रहे ना? हाँ, तो फर्स्ट था कि मुझे ऐसा लगा कि जीपैट निकलेगा नहीं निकलेगा, तो मैंने ऐसा प्रिपेयर माइंडसेट ऐसा किया था कि जैसे 125 क्वेश्चंस आते हैं, एक क्वेश्चन का 4 नंबर, तो जो कट ऑफ जाता है वो अगर मान लीजिए 160 के ऊपर जाता है, फॉर एग्जाम्पल आपने 50 क्वेश्चन किया तो इट विल बी 200 मार्क्स, तो आप श्योरली क्वालिफाइड है। तो अगर आपने जो 50 क्वेश्चंस अटेम्प्ट किए हो भी आप 100% श्योर हैं, तो
तो मेरा एडवाइस है कि आप बंद कर दीजिए. अगर आपको उसके बाद आता है करना तो करो, नहीं आता है तो मत आओ, मत करो. अगर एग्जांपल आपने सिर्फ 10-15 क्वेश्चन ही सॉल्व आपके हो पा रहे 100% कॉन्फिडेंटली, तो आपको सियोर है कि आपका नहीं होगा क्वालिफिकेशन, मतलब क्वालिफाई आप नहीं करेंगे. तो क्योंकि इतना कम कट ऑफ रेट जाता नहीं है. तो उसके लिए क्या करें, फिर आप जितना आपको फिर सेकंड चाहिए जो आपको 50-50 आता है वो आप सॉल्व करिए. जो आपको ऐसा होगा कि इसमें दो में डाउट होगा, ये होगा वो होगा, ऐसा करते करते आप जितना सॉल्व कर सकते हैं मैक्सिमम सॉल्व करिए. क्योंकि 10-15 क्वेश्चन सॉल्व किए 100% तो कंफर्मली आपका नहीं होगा. तो उससे अच्छा रिस्क ले लीजिए और जितना क्वेश्चन सॉल्व कर सकते हैं सब सॉल्व करिए. दूसरी स्टडी. तीसरी होगी, जैसे फॉर एग्जाम्पल आपने 30 और 40 क्वेश्चन के रेंज में कुछ किया, मान लीजिए आपका स्कोर 120 से 150 के आसपास आ रहे हैं, तो आपका डाउट है आपका होगा नहीं होगा, आप और क्वेश्चन करें आप और क्वेश्चन ना करें. उस केस में क्या मेरा स्ट्रेटजी यह था, अगर ऐसा सीन था तो पहले सारे 100% जिसमें श्योर है वो कर लिया, फिर जो कुछ कुछ ऐसे क्वेश्चन जिसमें लगता है ये सही है या वो सही है, इसमें 50-50 का चांस है, तो फिर वो क्वेश्चंस करिए. उसमें फायदा क्या, जैसे आपने एक मान लीजिए आपका एक क्वेश्चन सही हुआ तो आपके कितने 4 मार्क्स मिले, वही आपका एक क्वेश्चन गलत हुआ तो आपका 1 मार्क ही नेगेटिव होगा, 4 नेगेटिव नहीं होगा जीपी में, 1:4 था आई गेस मेरे टाइम में. तो आपको 0 करने के लिए फिर आपको अगले 4 क्वेश्चन गलत करेंगे तब आपका 0 होगा. तो आपके पास ये एक अपर हैंड रहता है कि मान लीजिए आपने 10 ऐसे क्वेश्चन किए जिसमें आपको 50-50 था, उसमें आपके मान लीजिए 4 क्वेश्चन सही हो गए, 4 क्वेश्चन मतलब 4×3=16 और आपके 6 क्वेश्चन गलत हुए, मतलब -6, तो 10 नंबर आपके आ रहे हैं. तो जहां आपके बीच में कंफ्यूजन हो कि आप क्वालिफाई होंगे नहीं होंगे, वहां पे ऐसा स्ट्रेटजी अपना सकते हैं. तो मेरा यह था स्ट्रेटजी ओवरऑल करने का. तो एक मेरा, मैं भी बीच वाले में था कि होगा नहीं होगा, मैंने 50-50 वाला भी किया था जो है. उसके बाद एक दो दिन पहले का तो ऐसा मैं भी कुछ बस ऐसे रिवाइज कर रहा था, थोड़ा लाइट था, सोच रहा था कि नहीं होगा क्या होगा, मतलब कूल जितना हो सकता है कूल रखने की कोशिश. जस्टिन बीबर सुन रहा था, एक दो मेरे फेवरेट गाने थे भाई बस, और ऐसा कुछ नहीं, और तो बस इनदार का कुछ पेपर ही रिपीट देख रहा था, कुछ नया पढ़ लिया 1-2 घंटा तो ऐसा कुछ स्टडियस करके नहीं पढ़ रहा था. तो ऐसा था मेरा. सो जस्ट क्लोज, तो अभी जस्ट अभी और कुछ तो ऐसा है नहीं. अब तो एग्जाम भी मतलब शुरू से लेके आज तक बता दिए, तो जस्ट हम लोगों ने सबने ऐसे किया तो सबका प्रिपेयर किया, तो सबका कुछ ना कुछ एक स्पेशल मोमेंट होगा. तो अगर आप कुछ शेयर करना चाहें तो ऐसा लगे अपने व्यूवर्स को, तो हम के बीच में कनेक्शन से ऐसा वो भी अलग नहीं है. तो ऐसा कुछ अगर आपको भी याद हो शेयर कर सकते हैं, तो आई थिंक मैं इसके साथ मैं फर्स्ट जाना चाहता हूँ. जैसे मैंने बोला था कि मैं नाइपर के टाइम ट्राइबल जैसे कि और भी एग्जाम्स दिए थे, दूसरी यूनिवर्सिटीज के लिए भी अप्लाई कर रहा था, सागर हो गया, बीजू हो गया, या फिर कहीं पीएचडी के एम फार्मा के लिए तो ट्रैवल करना पड़ता था. तो इन बिटवीन मैं कभी मतलब बस पे या फिर बस स्टैंड पे ऐसे इनदार का बस एमसीक्यू सॉल्व करता था. ऐसे मैं लखनऊ बस स्टैंड पे बैठा हुआ था, एक एमसीक्यू सॉल्व कर रहा था, एक अंकल आए मेरे बगल, वो वहाँ पे लाइट था, वो पूछे क्या है कुछ एग्जाम है क्या, तो मैं बोला हाँ ऐसे प्रिपेयर कर रहे. तो बोले यहाँ पे सब घूम रहे इतने हल्ला गुल्ला में, तुम कैसे प्रिपेयर कर रहे हो. तो बोलता कोई बड़ी बात नहीं, मैं सोचा हाँ डिस्टर्ब तो हो रहा हो पर ठीक है. मैं बोला हाँ अंकल चल रहा है, मतलब मुझे उतना बात करने में इंटरेस्ट नहीं था. बोला हाँ ऐसे ही सॉल्व कर रहा हूँ. तो वो पूछे किसका एग्जाम है, तो मैं बोला कि इसका नाइपर का है, फार्मेसी का है. तो बोले अच्छा ये क्या होता है. तो मुझे लगा कि हाँ उस वक्त ये लगा कि सब लोग IIT एम्स ये तो जानते हैं, पर नाइपर जीपेट ये बहुत कम लोग जानते हैं. तो उसके फार्मेसी की अवेयरनेस इंडिया में कम है, वो भी मतलब ज्यादा होनी चाहिए. तो वो मुझे एक लगे एक अनजान आदमी के पूछ रहा है क्या वो कर रहे हो, क्यों ऐसा पढ़ रहे हो, और उसको इवन वो पता नहीं. फिर भी उन्होंने ब्लेसिंग्स दी, बोले कि भगवान करे बेटा तुम पास हो जाओ. अब शायद हो गया पता. तो बस ऐसा ही था एक, तो वो मुझे मेमोरी याद है, मैं सोचा आपके साथ शेयर करूं. थैंक्स. सो जितेंद्र बिने अनम्यूट कर लो. तो मुझे कुछ पॉइंट्स ऐड करने अगर हाँ, तो जो भी जीपैट की प्रिपरेशन कर रहे हैं ना उनके लिए मेरा एक क्या बोलते हैं ना थोड़ा सा एक पॉइंट आउट करने वाला एक पॉइंट है, प्लीज वो देख लेना. क्योंकि 2018-19 से जो एग्जाम कंडक्टिंग जो बॉडी है वो चेंज हो चुकी है, वो है NTA, नेशनल टेस्टिंग एजेंसी, राइट. तो अगर लास्ट 2 ईयर तीन ईयर के अगर हम लोग पेपर देखते तो पेपर के एनालिसिस और पेपर का जो पैटर्न है एज कम्पेयर टू जो प्रीवियस ईयर AICTE वाले जो पेपर अरेंज करते थे ना, तो ऑब्वियसली वो चेंज हो चुका है. तो क्वेश्चन के जो टाइप करते हैं वो AICTE वाले जो पेपर थे उसमें अलग थे, और जो NTA पेपर जो सेट कर रहा उसके जो क्वेश्चन के टाइप थे
तो वो थोड़े से अलग है, तो प्लीज उन दोनों पेपर को कंपेयर कर लेना. आई गेस मुझे लगता है कि एनके का पेपर क्वाइट इजी बट इट इज ट्रिकी ऑल्सो. क्वेश्चन समझ में नहीं आते लेकिन आंसर्स बहुत इजी रहते. क्वेश्चन समझने के बाद लगता है कि यार अरे यार मेरे को ये आता था और मैंने ये वाला अटेम्प्ट किया नहीं है. तो प्लीज इसके ऊपर ध्यान देना. और ज्यादातर उन लोगों ने मतलब जैसे मेरा जो एनालिसिस है ये 2-3 साल के पेपर में जब देखता हूँ ना तो मुझे लगता है कि ये लॉज में जो क्वेश्चन है ना ये लॉज में बांधने के मतलब उसमें पकड़ने की कोशिश करते हैं कि अगर कोई पर्टिकुलर ड्रग है तो वो कौन से सेक्शन के अंदर आता है, कौन से ICS गाइडलाइन के अंदर आता है, ऐसे टाइप में क्वेश्चन थोड़े से फ्रेम करने के लिए वो देख रहे हैं. तो वो देख लेना कि क्या है क्या नहीं है. जैसे डिटेल एनालिसिस तुम लोगों का हो जाएगा ना तो फिर तुम लोगों को पता चलेगा कि क्वेश्चन की डेप्थ कैसे आती है और कौन से लेवल पर कौन से डेप्थ पे हम लोगों को पर्टिकुलर टॉपिक करना है करके. ऑलराइट यस कौन बोल रहे हैं? वेट कर रहा हूँ. क्या बोल रहे हैं? आई थिंक ये बहुत ज्यादा हो गया, हम लोग को ये क्लोज करना चाहिए. विनय पाजी ने जो बोला था इट वाज वेरी राइट. ज्यादा लेंथी हो गया तो भी बोर हो जाएंगे लोग, देखेंगे.